Hello everybody, this is Shruti Mishra and this is your social science class. We were discussing the first chapter of your history book. The chapter's name is French Revolution and we'll continue with the same chapter. We were discussing the first chapter of your history book. The first chapter relates to the French Revolution. We discussed what is a revolution, why it happened in France, what were the conditions that led to the revolution, and what was the basic principles that came out of the revolution, and how a revolution affects a country. So we discussed all of these things. So please visit the previous video whose link is given in the description box. So in our today's video, in our current video, we are discussing from the, we are still in unit 1. And we were discussing growing middle class, investitures and entry privileges. We were discussing how middle class, which was rich, the half of the middle class, which was rich because they were lawyers, different government officials, professionals, traders and merchants who were making it big in the world and were also earning money, but with lots of hard work, were against the privileges that were given to the clergy and nobility only by the virtue of their birth. So they were against all these privileges and they thought that people who should be getting all kinds of privileges in the society should be the persons or should be the people who can earn it or who have the merit to earn it, and it should not be based on the birth. So it is very similar in line to what we face in India today due to reservation. So we have this thinking that only people who are meritorious enough should get any admission or a job in a prestigious institution where they deserve to be, and not based on reservation. It should not be ki agar aap kisi एक फिक्स्ड कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका एडमिशन कम परसेंटेज पे भी हो जाता है, और एक बहुत मेरिटोरियस बच्चा जो काफ़ी जो जिसका रिजर्वेशन नहीं है वो कितने भी पढ़ाई करके उसको एडमिशन नहीं मिल पाता, वो चाहे कितना भी मार्क्स ले आए, कितना भी परसेंटेज ले आए, उसको एडमिशन नहीं मिल पाता। तो ये जो प्रिविलेज है बेस्ड ऑन बर्थ, आप किस कास्ट में बॉर्न हो रहे हो ये आपके कंट्रोल में नहीं है। It is all based on the nature's process. तो उसी तरह से on the same line of thoughts France में भी middle class के बीच ये problem arise हो रहा था। अब हम India में क्या चाहते हैं कि जो reservation है वो economic background पे हो, चाहे आप जिस भी caste से belong करते हो, लेकिन अगर आप वैसे institute में admission लेने के काबिलियत नहीं रखते हो, आप अच्छे मेरिटोरियस स्टूडेंट हो लेकिन आप उतना अफोर्ड नहीं कर सकते हो, वहाँ तक जाने का आपका सोशल एक्सपोजर नहीं है, तो गवर्नमेंट आपकी हेल्प करे, बस इसलिए ना हेल्प करे कि आप एक फिक्स कास्ट से बिलोंग करते हो। तो मेरिट बेस्ड सिस्टम की तरफ हर कोई जा रहा है, और ये कहाँ से शुरू हुआ, ये फ्रेंच रेवोल्यूशन के बिहाइंड भी ये एक आइडिया था। तो अब हम देखते हैं, पहले हमने देखा यहाँ पर जो प्रीवियस वीडियो का लास्ट पार्ट था वहाँ पर हम डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह से जॉन लॉक और जीन जेकब्स रूसो, जो दो फिलोसोफर्स थे, प्रोमिनेंट थिंकर्स थे उस टाइम के, उन्होंने अपनी अपनी थ्योरीज दी बिहाइंड द सोसाइटी, सोसाइटी को कैसे फंक्शन करना चाहिए। लॉक ने एक बुक लिखा टू ट्रिटाइज ऑफ गवर्नमेंट, जिसमें लॉक ने कहा कि डॉक्ट्रिन ऑफ डिवाइन एंड एब्सोल्यूट राइट ऑफ द मोनार्क, ये दोनों डिवाइन और एब्सोल्यूट राइट ऑफ द मोनार्क का क्या मतलब है पहले इसको समझते हैं। डिवाइन मतलब, ये बहुत पुराना थ्योरी है कि किंग जो है वो गॉड का रिप्रेजेंटेटिव होता है अर्थ पर, तो अपने राजा को भगवान के समान ही समझना चाहिए। तो इस थ्योरी को लॉक ने रिफ्यूट किया कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये सब मिथ है जो लोगों के बीच फैलाया गया है फॉर सेंचुरीज एंड सेंचुरीज, ताकि वो लोग अपने राजा के कंट्रोल में रहें, उनसे डर कर रहे हैं। और दूसरा है एब्सोल्यूट राइट ऑफ द मोनार्क, एब्सोल्यूट राइट का मतलब राजा जो चाहे वो कर सकता है, उसके ऊपर और कोई नहीं है, कोई अथॉरिटी नहीं है उसको चेक करने के लिए,
और वो जैसा चाहे जो डिसीजन लेगा वही प्रजा को सही मानना पड़ेगा। तो इस दो थ्योरीज को जॉन लॉक ने रिफ्यूट किया, मतलब उसको दरकिनार किया या उसके अगेंस्ट में कहा और बोला कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब कोई एब्सोल्यूट राइट नहीं है, राजा के ऊपर भी कोई चेक्स हो सकता है, राजा के ऊपर भी कोई हो सकता है। फिर रूसो जो थे, जीन जेकस रूसो, उन्होंने कहा कि फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऐसा होना चाहिए जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट पर बेस होना चाहिए बिटवीन पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव। ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या है? सोशल कॉन्ट्रैक्ट एक वो थ्योरी है जो जॉन लॉक, जीन जेकस रूसो इन दोनों और मॉन्टेस्क तीनों ने मिलकर दिया था, या तीनों की ये इंडिविजुअल थ्योरीज हैं तीनों की, जहाँ पे वो कहते हैं कि जो लीडर है सोसाइटी का, वो राजा हो या किसी ट्राइब का लीडर हो या फिर एक डेमोक्रेटिक सेटअप में गवर्नमेंट हो, इन सारी चीज़ों को पीपल अपने विल पे इलेक्ट करते हैं कि हम सब लोग मिलकर एक ग्रुप ऑफ पीपल, जैसे आप एक कंट्री के सारे सिटीजन्स को इमेजिन कर लीजिए, वो लोग मिलकर अपने विल को एक पर्सन, एक डिटर्मिनेट पर्सन में देते हैं और कहते हैं कि आज से आप मेरे लीडर हुए, आप मेरे लिए रूल्स बनाओगे, मैं आपको फॉलो करूंगा और आप इन टर्न मेरे लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड करोगे। क्योंकि किंग का या किसी भी लीडर का या किसी भी रूलर का या गवर्नमेंट का प्रेजेंट सिनेरियो में भी सबसे मेन जो काम है, जो मेन ड्यूटी है, वो है सिटीजन्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, सिक्योरिटी अगेंस्ट फॉरेन इन्वेजन, सिक्योरिटी अगेंस्ट आर्म रिबिलियंस, मतलब किसी भी तरह से अगर सिटीजन्स के जीवन को खतरा है, उनके जान को खतरा है, तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसके अगेंस्ट उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाए। और इसी थ्योरी पे बेस्ड हम देखते हैं कि हमारे लिए पुलिसमैन हैं, हमारे लिए आर्मीज हैं, जो हमें अलग अलग तरह के किसी भी लाइफ में होने वाले किसी भी तरह के डेंजर से बचाने के लिए तैनात की गई। तो यही ये जो थ्योरी दिया था, ये थ्योरी इन तीनों ने ही दिया था, इन तीनों थिंकर्स ने ही दिया था कि जो सोसाइटी है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट पर बेस्ड होना चाहिए, कि लोग मिलकर कुछ लोगों को चुनते हैं और कहते हैं, कुछ लोगों को चुनते हैं या एक इंसान को चुनते हैं और कहते हैं कि आपसे हमने तुमको अपना रूलर माना, अपना किंग माना या अपना लीडर माना और तुम आज से हमारे प्रोटेक्शन का काम करोगे, हम अपने विल से, अपनी स्वेच्छा से अपना पार्ट ऑफ राइट तुम्हारे अंदर देते हैं ताकि तुम हमारे लिए सुरक्षा देने का काम करोगे। कोई भी किंग जबरदस्ती किसी के ऊपर नहीं थोपा जा सकता, जब तक लोगों का विल नहीं हो तब तक उनके ऊपर कोई खुद से ग्रुप से एक निकल कर आ गया और कहने लगे कि मैं तुम्हारा राजा हूँ, तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा जब तक उसमें सारे लोगों की सहमति नहीं होगी उसको राजा बनाने के लिए। ये था सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सोशल कॉन्ट्रैक्ट एक काफ़ी लंबी थ्योरी है जो अगर आप आगे क्लासेस में जाकर हिस्ट्री पढ़ते हो तो आपको अच्छे से पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री में पढ़ाया जाएगा। फिर मॉन्टेस्क ने एक बुक लिखी जिसका नाम था द स्पिरिट ऑफ द लॉज। इसमें मॉन्टेस्क ने कहा कि गवर्नमेंट के बीच डिवीजन ऑफ पावर होना चाहिए, डिवीजन ऑफ पावर बिटवीन लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी। डिवीजन ऑफ पावर क्या है? जैसे अगर आप इंडिया में देखिए, प्रेजेंट सिचुएशन में देखिए, तो हमारे यहाँ जुडिशियरी जो है, कोर्ट्स का सिस्टम अलग है, जो एग्जीक्यूटिव, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं जो सारे वर्क को कैरी आउट करते हैं, जो आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स हैं और भी जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जो जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको कैरी आउट करने का काम करते हैं, उनको हम एग्जीक्यूटिव बोलते हैं और उनका पूरा डिवीजन अलग है। और लेजिस्लेटिव, जो पार्लियामेंट है जहाँ पे लॉज बनाए जाते हैं उनको हम लेजिस्लेटिव बोलते हैं, वो भी कम्प्लीटली डिफरेंट है। तो ये जो तीनों डिफरेंट विंग्स हैं गवर्नमेंट के, वो साथ मिलकर फंक्शन करते हैं बट वो एक दूसरे के काम में इंटरफेयर नहीं कर सकते। जो जुडिशियरी होगा वो एग्जीक्यूटिव नहीं होगा, जो एग्जीक्यूटिव होगा वो लेजिस्लेटिव नहीं होगा, कहीं पर भी ओवरलैपिंग नहीं है। तो ये जो थ्योरी थी ये मॉन्टेस्क ने दी थी कि ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए गवर्नमेंट्स में पावर की डिवीजन का। पावर डिवाइड क्यों होना चाहिए? ताकि किसी भी तरह का कोई करप्शन नहीं आए,
लोग अपने फायदे के लिए दूसरे चैनल को यूज ना कर पाए। हर विंग ऑफ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स अलग अलग होगा, तो वो एक दूसरे को मैनिपुलेट नहीं कर पाएंगे और किसी का काम निकलवाने के लिए, किसी भी फायदे के लिए, किसी बड़े गवर्नमेंट को मैनिपुलेट करने के लिए वो लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इस मॉडल ऑफ गवर्नमेंट को सबसे पहले यूएस में अपनाया गया। जब यूएस को ब्रिटेन से इंडिपेंडेंस मिला, उस टाइम पर यूएस में इस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अपनाया गया, जैसा कि जॉन लॉक, जीन जेकस रूसो और मॉन्टेस्क ने लिखा था। द अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो इंडिविजुअल राइट्स को गारंटी करता था, और जो कि पॉलिटिकल थिंकर्स जो फ्रांस में थे उनका एक सबसे बड़ा वो योगदान था कि अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन को ऐसा बनाया गया जैसा उस समय के लोग जैसा लाइफ चाहते थे या जैसे राइट्स को सोसाइटी में ढूंढ रहे थे। अब जो ये सारे जो फ्रेंच फिलोसोफर्स थे, इनके आइडियाज को हर जगह जगह पे लोग डिस्कस करने लगे। उस समय लिटरेसी बढ़ रही थी वर्ल्ड में, ऐसे बहुत सारे लोग हो रहे थे जो अब पढ़ लिख कर मिडिल क्लास जो है वो इमर्ज कर रहा था। जो लोग कमा रहे थे, पैसा कमाने का उनके पास साधन था, और वो लोग पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ाई करके पैसा कमा रहे थे। तो ऐसे ग्रुप्स में सारे जगह सैलॉन्स में, कॉफी हाउसेस में, बुक्स के थ्रू, न्यूज़पेपर के थ्रू ये आइडियाज फैलने लगे पूरे वर्ल्ड में। ग्रुप्स में लोग बैठकर दूसरे को सुनाते थे, जो लोग नहीं पढ़ लिख सकते थे उनको ग्रुप्स में बिठाकर जोर जोर से बोलकर पढ़ाया और समझाया जाता था। और ये न्यूज़ भी काफ़ी फैल गया कि लुई 16 जो थे वो और ज़्यादा टैक्सेस बढ़ाने वाले थे अपने स्टेट के एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए, और इसकी वजह से लोगों के अंदर जो था वो प्रोटेस्ट करने की भावना और ज़्यादा जाग रही थी, लोग और ज़्यादा गुस्से में आ रहे थे। अब ये एक लेटर है, अकाउंट्स ऑफ लिव्ड एक्सपीरियंसेस इन द ओल्ड रेजिम। ओल्ड रेजिम में कैसा एक्सपीरियंस था लिविंग का, वो एक इंसान ने लिखा है, जॉर्ज डैंटन, हु लेटर बिकेम एक्टिव इन रेवोल्यूशनरी पॉलिटिक्स, रोट टू अ फ्रेंड इन 1793, लुकिंग बैक अपॉन द टाइम व्हेन ही हैड जस्ट कंप्लीटेड हिज स्टडीज। एक इंसान ने अपने फ्रेंड को लेटर लिखा है 1793 में, और ये कौन थे, ये एक रेवोल्यूशनरी थे जिन्होंने रेवोल्यूशन के टाइम पर पॉलिटिक्स में एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था। वो अपने टाइम के बारे में बताते हुए लिखते हैं, आई वॉज एडुकेटेड इन द रेसिडेंशियल कॉलेज ऑफ प्लेसिस, देयर आई वॉज इन द कंपनी ऑफ इम्पॉर्टेंट मैन, वंस माई स्टडीज एंडेड आई वॉज लेफ्ट विथ नथिंग, आई स्टार्टेड लुकिंग फॉर अ पोस्ट, इट वॉज इम्पॉसिबल टू फाइंड वन एट द लॉ कोर्ट्स इन पेरिस, द चॉइस ऑफ द करियर इन द आर्मी वॉज नॉट ओपन टू मी एज आई वॉज नॉट अ नोबल बाय बर्थ, Nor did I have a patron. The church too could not offer me a refuge. I could not buy an office as I did not possess a sou. My old friends turned their backs to me. The system had provided us with an education without, however, offering a field where our talents could be utilized. ये एक वैसे इंसान ने इस बात को लिखा है जिन्होंने कॉलेज तक उस टाइम पर पढ़ाई की, यूनिवर्सिटी तक वो पढ़े और उन अच्छे लोगों के बीच में रहे, लेकिन एक बार जब उनकी पढ़ाई खत्म हो गई और वो जॉब ढूंढने लगे या ऐसा कोई काम ढूंढने लगे जो वो कर सकते थे, तो उनके पास कोई चॉइस नहीं था। कोर्ट्स में उन्होंने ट्राई किया, कोर्ट्स में जगह नहीं मिली। आर्मी में वो जा नहीं सकते थे क्योंकि वो नोबिलिटी जो क्लास था उसको कंसिस्ट नहीं करते थे, ना उनका कोई पेट्रन था। जिस पेट्रन का मतलब, जिसको आज के लोकल लैंग्वेज में हम लोग या फिर जनरल लैंग्वेज में गॉडफादर बोलते हैं, तो वैसा उनका कोई गॉड फादर नहीं था जो उनको कहीं ना कहीं पर अपने रेफरेंस से काम दिलवा सके। चर्च में भी उनको कहीं पर काम नहीं मिला, कहीं पर वो खुद का ऑफिस नहीं बना सकते थे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे, उनके ओल्ड फ्रेंड्स ने उनकी मदद नहीं की। तो उनको एक ऐसे सिस्टम का सामना करना पड़ा जहाँ जिस सिस्टम ने उनको अच्छा एडुकेशन तो दिया, लेकिन उस एडुकेशन को, उस टैलेंट को वो यूटिलाइज कहाँ करें, उसके लिए कोई जगह नहीं थी। तो इसी तरह से लोग जो थे वो ओल्ड रेजिम में इतने ज़्यादा परेशान थे कि और इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होने लगे कि वो प्रोटेस्ट के ऊपर, एक रेवोल्यूशन के बिहाइंड वो लोग काम करने लगे और सोचने लगे। फिर दूसरा लेटर है, एन इंग्लिशमैन आर्थर यंग ट्रैवल्ड थ्रू फ्रांस ड्यूरिंग द ईयर्स फ्रॉम 1787 टू 1789 एंड रोट डिटेल्ड डिस्क्रिप्शंस ऑफ हिज जर्नी। ही ऑफन कमेंटेड ऑन व्हाट ही सॉ।
ये एक इंग्लिश ट्रैवलर है, मतलब इंग्लैंड के ट्रैवलर है, आर्थर है, और फ्रांस को इन फ्रांस फ्रांस में ये ट्रैवल कर रहे थे 1787 से 89 के बीच में, और इन्होंने अपने डिटेल्स जर्नी के डिटेल्स को लिखा है। तो ही वो क्या लिखते हैं, ही हु डिसाइड्स टू बी सर्व्ड एंड वेटेड अपॉन बाय स्लेव्स, इल ट्रीटेड स्लेव्स एट दैट, मस्ट बी फुली अवेयर दैट बाय डूइंग सो ही इज प्लेसिंग हिज प्रॉपर्टी एंड हिज लाइफ इन अ सिचुएशन व्हिच इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम दैट ही वुड बी इन हैड ही चोजन द सर्विसेज ऑफ फ्री एंड वेल ट्रीटेड मैन। And he who chooses to dine to the accompaniment of the victims groans should not complain if during a riot his daughter gets kidnapped or his son's throat is slit. मतलब इस ऑब्जर्वेशन में वो इंग्लिश में हम ये बता रहे हैं कि ये जो फ्रेंच नोबिलिटी है, फ्रेंच एरिस्टोक्रेसी है, ये अपने लाइफ को कंप्लीटली अपने स्लेव्स पर डिपेंडेंट रखते हैं, उसके ऊपर उनको बहुत ज़्यादा इल ट्रीट करते हैं, अच्छा ट्रीटमेंट नहीं देते हैं, बहुत सलूकी करते हैं अपने स्लेव्स के साथ, और उनका अब अगर और वो ये नहीं समझते हैं कि अगर वो फ्री ट्रीटमेंट लेना चाह रहे हैं किसी से और उस इंसान को वो अच्छे से ट्रीट करें तो वो ट्रीटमेंट शायद उनको ज़्यादा अच्छा मिलेगा, ज़्यादा अच्छे सर्विसेज मिलेंगे। लेकिन जब आप ये नहीं समझ रहे हो, तो अगर आपके सन को, डॉटर को कोई किडनैप कर ले, या कोई किसी राइट के टाइम पर आपके बच्चों को मार दे या आपको कोई मार दे, तो आपको आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए, क्योंकि यही ट्रीटमेंट जो है वो आप अपने स्लेव्स को, कॉमन मैन को दे रहे हैं। तो उस टाइम पे आप देख सकते हो कि सिचुएशन इतना खराब था कि एक ट्रैवलर जो दूर से सोसाइटी को ऑब्जर्व कर रहा था, वो भी देखकर ये बता सकता था, ये प्रेडिक्ट कर सकता था कि जल्दी ही कोई ना कोई बड़ा प्रोटेस्ट होने वाला है और जिसमें नोबिलिटी के या एरिस्टोक्रेसी के ज्यादा से ज्यादा लोग मारे जाने वाले हैं। सिचुएशन, इकोनॉमिक सिचुएशन, सोशल सिस्टम, सब कुछ इतना खराब हो चुका था और लोग उससे इतने ज्यादा परेशान हो चुके थे कि कभी भी किसी भी टाइम रेवोल्यूशन शुरू हो सकता था। अब आउटब्रेक, अब हम लोग सेकेंड यूनिट पे आते हैं, आउटब्रेक ऑफ द रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन शुरू कैसे हुआ, पहले इसके डेट्स को देख लीजिए। राइट हैंड साइड में 1774 में लुई 16th फ्रांस के किंग बनते हैं, ट्रेजरी पूरी खाली होती है और ओल्ड रेजिम से लोग परेशान हैं। 1789 में क्या होता है, कॉन्वोकेशन ऑफ स्टेट्स जनरल, थर्ड स्टेट फॉर्म्स नेशनल असेंबली, द बैस्टाइल स्टॉर्म, पीजेंट्स रिवोल्ट इन द कंट्री साइड। 1789 में बैस्टाइल को तोड़ा जाता है, जो बैस्टाइल को स्टॉर्म हमने पिछले यूनिट में पढ़ा, और कंट्री साइड गाँव में पीजेंट्स रिवोल्ट कर रहे हैं। 1791 में अ कॉन्स्टिट्यूशन इज फ्रेम्ड टू लिमिट द पावर्स ऑफ द किंग एंड टू गारंटी बेसिक राइट्स टू ऑल ह्यूमन बींग्स। तो बैस्टाइल के स्टॉर्मिंग के बाद थोड़ा फायदा होता है, एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाता है जो कि किंग के पावर्स को लिमिट करता है और कुछ बेसिक राइट्स सारे ह्यूमन बीइंग्स को देता है, गारंटी करता है। फिर 92 से 93 के बीच में फ्रांस को रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया जाता है, किंग को मार दिया जाता है और ओवरथ्रो ऑफ द जैकोबिन रिपब्लिक, अ डायरेक्टरी रूल्स फ्रांस, एक डायरेक्टरी फ्रांस को रूल करने लगती है। 1804 में नेपोलियन बिकम्स एम्पायर ऑफ फ्रांस एंड एक्सेस लार्ज पार्ट्स ऑफ यूरोप। फिर 1804 में यही होता है फिर से, ये फ्रांस का किंग बन जाता है नेपोलियन और यूरोप के ऊपर बहुत सारे पार्ट्स को फ्रांस में मिला लेता है, यूरोप के अलग अलग कंट्रीज पे चढ़ाई करके वो बहुत सारे पार्ट्स को फ्रांस में मिला लेता है। 1815 में नेपोलियन जो है वो वाटरलू में वो हार जाता है। तो ये सारे इवेंट्स को हम लोग अब डिटेल में देखते हैं। लुई 16 हैड टू इंक्रीज टैक्सेस फॉर रीजंस यू हैव लर्नड इन द प्रीवियस सेशन। हाउ डू यू थिंक ही कुड हैव गॉन डू गॉन अबाउट डूइंग इट। इन फ्रांस ऑफ द ओल्ड रेजिम द मोनार्क डिड नॉट हैव द पावर टू इम्पोज टैक्सेस अकॉर्डिंग टू हिज विल अलोन। Rather, he had to call a meeting of his States General, which would then pass his proposals for new taxes. The States General was a political body to which the three states sent their representatives. However, the monarch alone could decide when to call a meeting of this body. The last time it was done was in 1614. अब एक बॉडी थी फ्रांस में जिसमें तीनों स्टेट्स, तो हम तीन क्लास पढ़े सोसाइटी के,
उसमें तीनों क्लासेस ऑफ सोसाइटी से रिप्रेजेंटेटिव्स भेजे जाते थे और इनको कंसल्ट करके ही जो किंग था वो टैक्सेस को बढ़ा या घटा सकता था। तो अब जब लुई 16 को फिर से टैक्सेस बढ़ाने थे तो उसको स्टेट जनरल की मीटिंग बुलानी थी। स्टेट जनरल की मीटिंग किंग अपने मर्जी से कभी भी बुला सकता था, उसका कोई रूल नहीं था कि वो कब बुलाएगा, वो अपनी मर्जी से कभी भी बुला सकता था। और लास्ट टाइम ये जब हुआ था वो 1614 में था, मतलब अभी तक 1774 में लुई 16 किंग बनते हैं, तो एक सेंचुरी से ज्यादा हो चुका है जब स्टेट जनरल की मीटिंग हुई है। तो ये भी दिखाता है कि पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो भी कितना फ्लॉड है और किंग जो है वो किसी भी रूल्स एंड रेगुलेशंस को जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रूल्स भी हैं उनको भी फॉलो नहीं करता है। ऑन May 5, 1789 लुई 16 कॉल्ड टुगेदर एन असेंबली ऑफ द स्टेट्स जनरल टू पास प्रपोजल्स फॉर न्यू टैक्सेस। A resplendent hall in Versailles was prepared to host the delegates. The first and the second estates sent 300 representatives each, who were seated in rows facing each other on two sides. While the 600 members of the third estate had to stand at the back, the third estate was represented by its more prosperous and educated members. Peasants, artisans, women were denied entry to the assembly. However, the grievances and demands were listed in some 40,000 letters which the representatives had brought with them. अब ये मीटिंग जो है स्टेट्स जनरल की वो 5 मई 1789 को होती है और एक पैलेस ऑफ वर्साई जो कि बहुत सुंदर बड़ा सा पैलेस था वहाँ पे एक रिस्प्लेंडेंट मतलब बिल्कुल प्रॉपरली डेकोरेटेड सुंदर एक हॉल में हॉल प्रिपेयर किया जाता है गेस्ट को होस्ट करने के लिए, इस मीटिंग को होस्ट करने के लिए। अब वहाँ पे फर्स्ट और सेकेंड स्टेट, फर्स्ट स्टेट जो क्लर्जी है, सेकेंड स्टेट जो नोबिलिटी है, वहाँ से 300 रिप्रेजेंटेटिव्स ईच आते हैं। इन लोगों को प्रॉपरली बैठाया जाता है, अच्छे से रिस्पेक्ट से बैठाया जाता है एक दूसरे के सामने, जैसे मीटिंग में एक बड़ा सा टेबल होता है और दोनों साइड में लोग होते हैं, तो उसी सिटिंग अरेंजमेंट में इन लोगों को दो रोज में बैठाया जाता है। लेकिन थर्ड स्टेट जहाँ पे एक्चुअली लोग पढ़े लिखे थे और सबसे ज़्यादा एडुकेटेड थे और सबसे ज़्यादा समझदार थे, वहाँ से जो 600 रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं उन लोगों को बैठने की भी जगह नहीं दी जाती है और उन लोगों को सिर्फ पीछे खड़ा रखा जाता है। तो इससे वो लोग ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड फील करते हैं क्योंकि एक तो सिर्फ वही ऐसे मेंबर्स हैं वहाँ पर प्रेजेंट जिनको कुछ पॉलिटिकल डिसीजन लेने के बारे में या कुछ पॉलिटिकल थ्योरीज के बारे में या सोसाइटी में क्या कैसा चलना चाहिए उसके बारे में कोई आइडिया है, क्योंकि वो लोग पढ़े लिखे हैं और उन्होंने अलग अलग थ्योरीज को, अलग अलग फिलोसफर्स की बातों को स्टडी किया है और क्या सही है क्या गलत है उसको समझा है। लेकिन इस मीटिंग में जहाँ पे इतना बड़ा डिसीजन लेना है टैक्सेस को बढ़ाने का, वहाँ पे उनको कोई इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता। और दूसरी बात ये भी है कि वो लोग वैसे पार्ट ऑफ द सोसाइटी को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, वैसे क्लास ऑफ सोसाइटी को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं जिनका मेंबर सबसे ज़्यादा है, जिनका पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है और जिनके ऊपर ही सारे टैक्सेस का भार आने वाला है। जो नोबिलिटी और क्लर्जी है उनको तो एनीवेज कोई टैक्सेस नहीं देना है, तो वो लोग इस मीटिंग में रहे या ना रहे उसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं है, बट जिन लोगों के ऊपर, जिन लोगों के बारे में डिस्कस करना है उन लोगों को ही मीटिंग में रिस्पेक्ट नहीं दिया जाता है। अब उसके बाद से पीजेंट्स, आर्टिशंस और वुमेन, इन लोगों को असेंबली में एंट्री डिनाइड है, वो लोग नहीं जा सकते। लेकिन इन्होंने अपने ग्रीवांसेस को कुछ 40,000 लेटर्स में लिख कर भेजा है इन 600 रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू। Voting in the state general in the past had been conducted according to the principle that each state has one vote. This time too, Louis XVI was determined to continue the same practice, but members of the third estate demanded that voting now be conducted by the assembly as a whole, where each member would have one vote. This was one of the democratic principles put forward by philosophers like Rousseau in the book Social Contract. अब पहले वोटिंग का क्या तरीका था स्टेट जनरल्स की मीटिंग में, कि वोटिंग वैसे होगी जहाँ पर हर स्टेट का एक वोट होगा, मतलब फर्स्ट स्टेट का एक होगा, सेकंड का एक होगा, थर्ड का एक होगा। लेकिन अब ये जो 600 मेंबर्स आए हैं, ऑल्दो उनको प्रॉपर रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा है असेंबली में, स्टिल वो लोग अपनी बात को रखते हैं और कहते हैं कि वोटिंग अब ऐसे नहीं होगा, अब हर मेंबर का एक वोट होगा और उसके बेसिस पे कोई भी डिसीजन होगा। तो ये लोग ये आइडियाज कहाँ से लाते हैं, ये आइडियाज आया है दूसरों के बुक से, सोशल कॉन्ट्रैक्ट।
When the king rejected this proposal, members of the third estate walked out of the assembly in protest. अब किंग ने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया कि हर इंसान का, हर एक मेंबर का, हर एक रिप्रेजेंटेटिव का एक एक वोट होगा. तो जो 600 मेंबर्स थे थर्ड स्टेट से, उन्होंने प्रोटेस्ट में वो लोग असेंबली से बाहर निकल गए. अभी भी आप यही देखते हो कि पार्लियामेंट में जब भी कोई डिस्कशन होता है और कोई भी अपोजिशन पार्टी किसी डिस्कशन से सहमत नहीं हो, तो वो लोग प्रोटेस्ट करने के लिए डिस्कशन छोड़कर बाहर निकल जाते हैं, वॉकआउट कर जाते हैं. तो ये सारी चीज़ें, ये सब जो भी हम नए सेटअप में देखते हैं, ये सारे डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स कहीं ना कहीं फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही आ रहे हैं. द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द थर्ड स्टेट व्यूड देमसेल्व्स एज स्पोक्समैन फॉर द होल फ्रेंच नेशन. और ये बात सही भी है कि जो थर्ड स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, वही फ्रांस के पूरे नेशन के वॉइस थे, वही लोग पूरे फ्रांस के पूरे नेशन को कॉन्स्टिट्यूट करते थे, क्योंकि इनका ही पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा था और उस टाइम के गिवन सिचुएशन में वही लोग थे जो सबसे ज़्यादा समझदार थे. ऑन 20 June दे असेंबल्ड इन द हॉल ऑफ एन इनडोर टेनिस कोर्ट इन द ग्राउंड ऑफ वर्साय. दे डिक्लेयर देमसेल्व्स अ नेशनल असेंबली एंड स्वोर नॉट टू डिस्पर्स टिल दे हैड अ Till they had drafted a constitution for France that would limit the powers of the monarch. अब जब असेंबली जनरल स्टेट मीटिंग में इन लोगों की बात को नहीं सुना गया, तो इन्होंने वहां से वॉकआउट करके क्या किया, जून 20 को एक टेनिस कोर्ट में जाके इकट्ठा हुए, जो कि वर्साई में ही था, वर्साई के टेनिस कोर्ट में जाकर इकट्ठा हुए और वहां पे इन्होंने अपने आप को एक नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया और ये कहा कि हम लोग तब तक यहाँ पर इकट्ठा रहेंगे जब तक हम लोग फ्रांस के लिए कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लेते. और ये कॉन्स्टिट्यूशन क्या करेगा, ये जो मोनार्क का, जो किंग का जो एब्सोल्यूट पावर्स है, उसको लिमिट करेगा. दे वर लेड बाय मिराबो एबेसियस. मिराबो वॉज बॉर्न इन अ नोबल फैमिली बट वॉज कन्विंस ऑफ द नीड टू डू अवे विद द सोसाइटी ऑफ फ्यूडल प्रिविलेज. अब एक नोबल मैन मिराबो और एबेसियस, ये लोग जो क्लर्जी, सॉरी नोबिलिटी और क्लर्जी से बिलोंग करते थे रेस्पेक्टिवली, इन्होंने ही इस टेनिस कोर्ट के नेशनल असेंबली को कन्विंस किया और इनको, और क्योंकि और ये लोग खुद कन्विंस थे कि सोसाइटी में प्रिविलेजेस सिर्फ बर्थ के ऊपर नहीं होना चाहिए और ये जो सोसाइटी में ऑलरेडी जो फ्यूडल सिस्टम चल रहा था, जो ओल्ड रेजिम था, उसको ये लोग हटाना चाहते थे. He brought out a journal and delivered powerful speeches to the crowd assembled at Versailles. तो क्राउड को उकसाने का, समझाने का काम इन्हीं दोनों ने मिलकर किया अपने स्पीचेस के थ्रू. ये टेनिस कोर्ट ओथ का एक पिक्चर है, पेंटिंग है ये जेकस लुई डेविड. The painting was intended to be hung in the National Assembly. ये पेंटिंग बनाया गया था कि जब नेशनल असेंबली बन जाएगी तो वहां पर यह लगाया जाएगा. Abesius, originally a priest, wrote an influential pamphlet called What is Third Estate? अब Abesius जो थे वो priest थे, clergy से belong करते थे और उन्होंने एक influential pamphlet लिखा कि Third Estate क्या है. While the National Assembly was busy at Versailles drafting a constitution, the rest of France seethed with turmoil. A severe winter had meant a bad harvest, the price of bread rose, often bakers exploited the situation and hoarded supplies. अब जब ये सब कुछ पॉलिटिकल सीन में ये सब कुछ चल रहा था, वहाँ के डेली लाइफ में, फ्रांस के डेली लाइफ में एक बहुत ही सीवियर विंटर, मतलब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी थी, जिसकी वजह से फिर से हार्वेस्ट, जो फार्म प्रोड्यूस था, क्रॉप्स का प्रोडक्शन था, वो बहुत ख़राब हो गया था. ब्रेड के प्राइसेस फिर से बढ़ गए थे और जो बेकर्स थे, जो ब्रेड बनाते थे, वो सारे शॉपकीपर्स अपने सिचुएशन को एक्सप्लॉयट करने के लिए ब्रेड की सप्लाईज होल्ड करके रखते थे ताकि वो ज्यादा दाम पर बेच सके. After spending hours in long queues at the bakery, crowds of angry women stormed into the shops. At the same time, the king ordered troops to move into Paris. On 14 July, the agitated crowd stormed and destroyed the Bastille. अब ये जो हमने बेस्टाइल का स्टॉर्मिंग पढ़ा था, उसके एग्जैक्टली पहले क्या हुआ था? ब्रेड के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और बेकर्स ब्रेड बेच नहीं रहे थे, सब जमा कर करके रख रहे थे, होर्ड करके रख रहे थे. तो जो विमेन थी, उनको ब्रेड खरीदने के लिए बेकरी के सामने बहुत बहुत घंटों लाइन में खड़ा रहना पड़ता था और अब वो इतने ज़्यादा गुस्से में आ चुकी थी कि उन्होंने, वो लोग गुस्से में आकर शॉप के अंदर, बेकरी के अंदर घुस जाती हैं
और उसी सेम टाइम पे किंग जो है लुई 16 वो ऑर्डर करते हैं कि पेरिस में ट्रूप्स को आना चाहिए अंदर। अब 14 जुलाई में, और ये ऑलरेडी हमने पढ़ा था कि एक र्यूमर था कि पेरिस में ट्रूप्स आके सब सारे लोगों पे ओपन फायर करने वाले, तो 14 जुलाई को जो एजिटेटेड क्राउड है वो जाके बेस्टाइल को तोड़ देता है आर्म्स थ्रू। In the countryside, rumors spread from village to village that the lords of the manor had bands of brigands who were on their way to destroy their ripe crops. अब villages में ये rumor फैल गया कि जो manors के जो lords थे, उन्होंने लोगों को hire किया है कि वो जितने भी crops हैं field में उनको जाकर destroy कर दें। Caught in frenzy of fear, peasants in several districts seized hoes and pitchforks and attached torches. अब इसी फियर में, और ऑलरेडी पीपल जो थे वो काफी एजिटेटेड थे, परेशान थे पूरे सोशल सिस्टम से, तो ये लोग क्या करते हैं, उनके पास जो भी ये सब होज और पिचफॉक्स, ये सब खेती का जो भी इक्विपमेंट होता है, इसको लेकर वो लोग जाकर अटैक करते हैं। चौथे का मतलब होता है कासल और स्टेटली रेसिडेंस बिलोंगिंग टू किंग और नोबलमैन। ठीक है, तो किसी भी नोबिलिटी से रिलेटेड किसी का भी अगर घर होगा, कासल जैसा घर, तो उसको हम चौथे बोलते हैं। और मैनर होता है स्टेट कंसिस्टिंग ऑफ लॉर्ड्स लैंड एंड हिज मैंशन। जो लॉर्ड होते थे, फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, जिन जैसे अभी के उससे आप जमींदार के उससे समझ लीजिए, वो लोग जमींदार के जैसे होते थे जो मिलिट्री सर्विसेज प्रोवाइड करते थे किंग, और उसके बदले में उनको एक बड़ा बड़ा लैंडेड एरिया दिया जाता था जिसके ऊपर उनका बड़ा सा घर होता था और बाकी एरियाज में क्रॉपिंग और फील्ड का अलग अलग एक्टिविटीज होता था, और जो थर्ड स्टेट के लोग थे वो आके इनके घर पर काम करते थे। तो ऐसे लॉर्ड के घर को हम मैनर बोलते हैं। और चैतो जो है वो किसी नोबिलिटी क्लास के आदमी का अगर घर होगा तो उसको हम चौथे बोलेंगे। तो ये लोग जाकर जो पुअर पीपल थे वो रिच के घरों को जाकर तोड़ने लगे, उसको अटैक करने लगे। दे लूटेड होर्डेड ग्रेन, बर्न डाउन डॉक्यूमेंट्स कंटेनिंग रिकॉर्ड्स ऑफ मैनोरियल ड्यूज, अ लार्ज नंबर ऑफ नोबल्स फ्लेड फ्रॉम देयर होम्स, मेनी ऑफ देम माइग्रेटिंग टू नेबरिंग कंट्रीज। अब जब ये अटैक होने लगा तो लोग क्या करने लगे, जितने भी ग्रेन्स होर्डेड थे इन सारे लॉर्ड्स के पास, शॉपकीपर्स के पास, वो सारे लोगों ने लूट लिए। जितने डॉक्यूमेंट्स थे ड्यूज के लिए, मैनोरियल ड्यूज का मतलब जो भी टैक्सेस और सर्विसेज जो थर्ड स्टेट को पे करना था लॉर्ड्स को, वो सारे ड्यूज के जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे उन सबको उन्होंने बर्न कर दिया, जला दिया। और इसका ये इफेक्ट हुआ कि जितने भी नोबल मैन थे वो लोग कंट्री छोड़कर दूसरे कंट्रीज में चले गए। फेस विद द पावर ऑफ हिज रिवोल्टिंग सब्जेक्ट्स, लुई 16 फाइनली अकॉर्डेड रिकॉग्निशन टू द नेशनल असेंबली, एक्सेप्टेड द प्रिंसिपल दैट हिज पावर्स वुड फ्रॉम नाउ ऑन बी चेक्ड बाय अ कॉन्स्टिट्यूशन। अब जब इतना ज्यादा सब जगह कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट चल रहा था, पूरे फ्रांस में, कंट्री साइड में अलग, पेरिस में अलग, अलग अलग सिटीज में कुछ ना कुछ सब जगह चल रहा था, तो लुई 16 ने फाइनली जो नेशनल असेंबली जो टेनिस कोर्ट में बना था उसको एक्सेप्ट कर लिया और कॉन्स्टिट्यूशन को मान लिया कि अब मेरे पावर के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो चेक करेगा। ऑन द नाइट ऑफ 4 अगस्त 1789 द असेंबली पास्ड अ डिक्री एबॉलिशिंग द फ्यूडल सिस्टम ऑफ ऑब्लिगेशन एंड टैक्सेस, मेंबर्स ऑफ द क्लर्जी टू वर फोर्स्ड टू कीप अप देयर प्रिविलेजेस, tithes were abolished and lands owned by the church were confiscated. तो अब इसका क्या इफेक्ट हुआ, 4 अगस्त 1789 को असेंबली ने सारे पुराने सिस्टम्स, टैक्सेस, जो भी ड्यूज थे सबको अबॉलिश कर दिया, मतलब कम्प्लीटली हटा दिया। क्लर्जी को भी अपना जो फर्स्ट स्टेट था उनको सारे प्रिविलेजेस अपने गिव अप करने पड़े, जितने टैक्सेस वो लेते थे और चर्च के पास जितने लैंड्स थे वो सारे चीजें लोगों को अपनी अपनी गिव अप करनी पड़ी, मतलब पुराने सिस्टम से रिलेटेड जो कुछ भी था वो सब कुछ लोगों को अब छोड़ना पड़ा क्योंकि गवर्नमेंट ने सब कुछ अबॉलिश कर दिया था। और इसका ये रिजल्ट हुआ कि गवर्नमेंट को 2 बिलियन लिवर्स, जो लिवर्स वहाँ की करेंसी थी फ्रांस की, कम उस करेंसी में 2 बिलियन लिवर्स का एसेट्स मिला जब इन सारे लोगों ने अपने प्रिविलेजेस को छोड़ दिया। तो अब फ्रांस
कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कैसे बनता है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो अभी तक आपने ये देखा कि कैसे सिचुएशन से क्या इमरजेंट सिचुएशन थी और क्या लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम चल रहा था जिसकी वजह से फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, क्यों लोगों के अंदर कैसे गुस्सा भड़क रहा था और फ्रेंच रेवोल्यूशन से कैसे कैसे प्रिंसिपल्स निकल के आए जो आज तक टिल डेट जितने भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं उनके कॉन्स्टिट्यूशन में निहित हैं, सम्मिलित हैं और उन्हीं बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर पूरे वर्ल्ड में डेमोक्रेसी फंक्शन कर रहा है। यही सारे जो प्रिंसिपल्स हैं उन्हीं के उनको ही बेस बनाकर सारे जो लॉज हैं वो बनाए जाते हैं और उन्हीं के बेसिस पर यह कहा जाता है कि लॉज जस्ट है या सब किसी को जस्टिस प्रोवाइड करें। तो अब फ्रांस में रेवोल्यूशन के बाद क्या होता है, जब किंग कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं और पुराने सारे सिस्टम्स को अबॉलिश कर दिया जाता है, तब क्या होता है ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। I hope the video was helpful for you. You could understand your chapter. You could understand the concepts. सारे छोटे छोटे details को, dates को याद रखिए. Story जैसे समझने की कोशिश करिए. Chapter आपके लिए easy रहेगा. और किसी भी तरह से कोई परेशानी हो, comment box में लिखकर अपने questions को पूछिए. Thank you.